अच्छा मैं आज एक वीडियो ऐसी लेकर आया हूँ जो कि बहुत तकलीफ दे है बहुत दुख वाली बात है कि मैं इस वक्त खड़ा हुआ हूँ नाले पर और नाले के बिल्कुल बराबर में एक पीने के पानी की बड़ी लाइन है जो टूटी हुई है तो वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा वीडियो में कुछ ऐसी चीज़ें हैं कुछ ऐसे हक़ हैं जो आवाम को हुकूमत तक पहुँचाना बहुत ज़रूरी हैं क्योंकि ये मसला है इंसानियत का ये मसला है कराची का असलम वीवर्स मैं अभी इस वक्त मौजूद हूँ तीन अट्टी पर और तीन अट्टी पर सीन ये है कि यहाँ पर जो नाला है नाले के नीचे से ये ब्रिज पर मैं खड़ा हुआ हूँ ये नाला है और नाले से एक बिल्कुल बराबर में नाले के बराबर में एक लाइन गुजर रही है अभी आप देख रहे हैं सामने ये नहा रहे हैं लोग ये बच्चे ये ऐसा लग रहा है जैसे नाले में नहा रहे हैं मगर ये नाला नहीं है ये पानी की एक लाइन टूटी हुई है मैंने जैसे कि अभी वीडियो में बताया और ये गवर्नमेंट की ये गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं रोड बनाने वाली और इनसे ही मैंने पूछा था कि भाई ये बच्चे नाले में क्यों नहा रहे हैं तो ये जो भाई हैं इन्होंने कहा कि भाई ये नाला नहीं है नाले के बिल्कुल बराबर में एक टूटी हुई लाइन है उस टूटी हुई लाइन में पानी की लाइन में पीने के पानी की लाइन में ये बच्चे नहा रहे हैं और आप देख सकते हैं कि क्या सूरत हाल है तो हम बस अपील कर सकते हैं गवर्नमेंट से इंतज़ामिया से कि जल्द से जल्द इस पर काम किया जाए और ये सिर्फ यही लाइन नहीं है ये सिर्फ एक टुकड़ा नहीं है आगे भी अगर आप देखेंगे तो आगे भी ये पता नहीं ये लाइन तोड़ी गई है ये जो खाना बदोश हैं इनकी तरफ से या फिर ये खुद से टूटी है ये अल्लाह बेहतर जानता है तो आगे भी वो बैठे हुए हैं लोग कपड़े धो रहे हैं खुद नहा रहे हैं और यहाँ पर भी लड़के बच्चे ये लगे हुए हैं वो देखें एक आगे ये हैं और ये इधर ये हैं तो इनको जल्द से जल्द इस मसले पर कराची की आवाम को आवाज़ उठानी चाहिए और जल्द से जल्द इस मसले को हल होना चाहिए जी अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा हमें दुआओं में याद रखिएगा मिलेंगे इंशाल्लाह किसी और नई वीडियो के साथ असल वरहमत ला